A big hello and a very warm welcome to Leaders of Tomorrow Season 8 with me, Sonali Krishna. As promised, we continue our focus on the state view, and today we're going to be talking about a state that is particularly close to my heart. We're talking about the state of Maharashtra, and we're honored to have the Home Minister of Maharashtra joining us right here on Leaders of Tomorrow. We're all aware that Maharashtra, in particular Mumbai, has suffered quite a lot over the last 3.5-4 months, and we're continuing to battle the struggle against COVID-19. The government as well has gone through trying times because none of us were really prepared with the magnitude of what was going to hit us. Given that, I'd like to now welcome Mr. Anil Deshmukh, the Home Minister of Maharashtra, on the show to talk to him about how the last 3.5 months have been, how is business today looking like, and what is the Maharashtra government doing in particular to ensure that there are small baby steps that are being made to rev up the economies of one of the most important states in the country. Thank you so much, Mr. Minister. Truly a pleasure having you right here on Leaders of Tomorrow. Mr. Minister, first question to you. We've all been in a severe lockdown mode for a while, for 3 months, and now it's unlock 1.0. But even as unlock 1.0 is taking shape, obviously the cases are also increasing with great magnitude, and that also has to be looked at. And so we've already seen in unlock 1.0, Pune going into a severe lockdown once again. How are businesses trying to get back into shape? Because they've already suffered a 3-month period of complete lockdown. Now as they try and reopen business, then again we'll have to go back into lockdown. So how is the business sentiment? How are small businesses doing? What are business owners feeling at the moment? I'm sure that you have regular chats with them. You know, everybody is aware that this is the unprecedented situation for the mankind. One should understand the gravity of this situation. The public should understand the gravity of the situation. Usme aisa hai ki लॉकडाउन हमारा, हमने लॉकडाउन 1 किया, लॉकडाउन 2 किया, लॉकडाउन 3 किया, लॉकडाउन 4 हो गया, उसके बाद में हमने अनलॉक 1 किया. लेकिन अनलॉक 1 होने के बाद में लोग ने जो हिसाब से लोगों को लगता कि अनलॉक हो गया, अभी मतलब ये सब खुला हो गया और चल बाहर, फिर जो हिसाब से लोग निकलते फिर से संक्रमण उसमें बढ़ता है. तो ऐसा है कि दिस इज रियली वन वेरी आई मीन अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन. And in this situation, everyone should take the precaution. They should follow the government guideline. Then and then only everything should be in control. यहाँ पे मुंबई में आप देखिए कि मुंबई में आप धारावी का एग्जांपल आप लीजिए. धारावी में जो जिस प्रकार से संक्रमण धारावी में बढ़ गया था, सभी लोगों को चिंता थी. महाराष्ट्र में दो जगह की चिंता महाराष्ट्र में थी, एक तो धारावी और नासिक डिस्ट्रिक्ट में मालेगांव, क्योंकि वहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है. पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा होने से वहाँ पे संक्रमण काफ़ी तेज़ी से होता है. लेकिन जो हिसाब से यहाँ पे हमारे प्रशासन ने काम किया है, आज धारावी में जीरो, वहाँ पे अभी आज वहाँ पे जीरो संक्रमण आ गया है. एक भी मतलब जो हिसाब से संक्रमण वहाँ पे बढ़ गया था, पूरा धारावी अभी कंट्रोल में है. एक एग्जाम्पल धारावी ने यहाँ पे पूरे दुनिया में एग्जाम्पल दिया है कि धारावी जैसा भी इलाका, धारावी जैसा भी एरिया इस कोरोना के जो कोरोना का जो था खौफ, उसमें आज जिस तरीके से प्रशासन ने काम किया है, वहाँ पे अभी संक्रमण नील तक में आ गया है, जीरो संक्रमण हो गया है. इस प्रकार मालेगांव के भी आप देखेंगे, मालेगांव में भी पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा थी, वहाँ पे भी हमारे प्रशासन ने बहुत अच्छी तरीके से काम किया. हमारे पुलिस, हमारे डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, हमारे वहाँ की महानगर पालिका, हमारे मुंबई की महानगर पालिका, ये सभी मिलके इकट्ठा मिलके जिस प्रकार से महाराष्ट्र में प्रशासन ने जो काम किया है, उसकी वजह से धारावी हो, मालेगांव हो, ऐसे काफ़ी जगह जहाँ पे संक्रमण काफ़ी बढ़ गया था, वो काफ़ी अभी कंट्रोल में है. आपने पुणे की बात किया, पुणे भी वैसे ही हुआ था. पुणे में भी सब चीज़ कंट्रोल में थी, लेकिन अनलॉक होने से फिर से लोग बाहर आ गए, सड़क पर आ गए, थोड़ी खुलेआम घूमने लगे, उसकी वजह से और वहाँ पर संक्रमण बढ़ा. लेकिन वहाँ पर फिर से लॉकडाउन अभी चालू होने वाला है, ताकि कुछ दिनों की लॉकडाउन करेंगे तो वहां का भी संक्रमण धीरे धीरे कंट्रोल में आएगा. जी एब्सोल्युटली मिस्टर मिनिस्टर, आई मीन टाइम्स आर टफ और आपने जैसे किया है डेफिनेटली प्रेज वर्दी और अप्लॉड वर्दी काम किया है. लेकिन जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ वो है, बिजनेस की स्थिति तो ग्लोबली ही डाउन है, लेकिन बिकॉज महाराष्ट्र एंड मुंबई इन पर्टिकुलर इज द फाइनेंशियल कैपिटल
और मुंबई कंट्रीब्यूट 66% टू महाराष्ट्र जीडीपी एंड टोटली महाराष्ट्र 6% कंट्रीब्यूट करती है इंडिया जीडीपी को. तो जो अभी यू नो द आर्थिक लॉस जो हुआ है, आप उस पे अगर कुछ विचार दे सकते हैं. अभी आप इंडस्ट्री को वापस स्टार्ट कर रहे हैं स्टेप बाय स्टेप स्लोली, लेकिन अभी भी कैपेसिटी बहुत कम है क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स है, माइग्रेंट लेबरर्स सब चले गए अपने अपने घर, तो उनको अभी वापस लेना लेके आना वो भी बहुत बड़ी चैलेंज होगी. और उनको लेके आएंगे तो कोविड का भी रिस्क है, तो काफी चैलेंजेस है. तो ये बिजनेस आर्थिक स्थिति का महाराष्ट्र का क्या हाल है, और एज द महाराष्ट्र गवर्नमेंट आप क्या स्टेप्स ले रहे हैं टू एंश्योर कि वी मेक द व्हील्स स्टार्ट मूविंग अगेन स्लोली एल्बर्ट. आप देखिए कि पहली बात तो ऐसा है कि कोविड की वजह से जो संक्रमण है उसको कम करना ये तो बहुत बड़ा चैलेंज है ही, लेकिन उसके साथ साथ आर्थिक गतिविधियों की भी गति देना ये भी बहुत बड़ा चैलेंज हमारे सामने था. हमने पहली बात तो हमने संक्रमण को काफ़ी हद तक कम करने की, उसमें काफ़ी हद तक हमने उसमें हम यशस्वी हुए, हम उसमें सक्सेसफुल हुए. उसके बाद में धीरे धीरे आर्थिक गतिविधियां हमने बढ़ाना चालू किया. अब महाराष्ट्र में आप देखिए कि जितने हमारे इंडस्ट्रियल एरिया महाराष्ट्र में हैं वो सभी इंडस्ट्रियल जोन हमारे चालू हो चुके हैं वहाँ पे. ठीक है, हम एहतियात वहाँ पे बरतते हैं, कुछ प्रिकॉशन वहाँ पे लेते हैं, कुछ प्रिकॉशन लेके हमारे इंडस्ट्री हमारा बिजनेस हाउसेस जो है और आर्थिक व्यवहार इसमें गतिविधियाँ काफ़ी हमने उसमें तेज कर दिए, बढ़ा दिए, क्योंकि आर्थिक गतिविधियाँ बढ़ाना भी स्टेट के लिए बहुत ज़रूरी था. तो दोनों चीज़ दोनों चैलेंज हमारे सामने थे, उसमें धीरे धीरे हम बैलेंस करके चल रहे कि यहाँ पे संक्रमण भी ना हो और आर्थिक गतिविधियाँ भी हम बढ़े, तुम्हारे व्यापार चलते रहे, तुम्हारे बिजनेस चलते रहे, तुम्हारे इंडस्ट्री अच्छी तरीके से चलती रही. जहाँ तक आपने माइग्रेंट लेबर की बात की, आपको सभी को पता है कि माइग्रेंट लेबर आज महाराष्ट्र में जितने माइग्रेंट लेबर है उतने माइग्रेंट लेबर किसी भी स्टेट में नहीं है, और ख़ास करके मुंबई पुणे नासिक ये एरिया में माइग्रेंट लेबर की संख्या काफ़ी बड़ी है. बीच में हमने करीबन 850 ट्रेन में से माइग्रेंट लेबर हमने उत्तर प्रदेश बिहार राजस्थान मध्य प्रदेश ये स्टेट में सब माइग्रेंट लेबर गए थे, लेकिन अभी उसको हो गया महीना डेढ़ महीना हो चुका है, वहाँ पे भी माइग्रेंट जो लेबर है उनको वहाँ पे भी अपने अपने स्टेट में उनके अपने गांव में वहाँ पे भी उनके हाथ में कुछ काम नहीं, उनको वहाँ पे कुछ काम धंधा उनको नहीं है वहाँ पे. अभी बड़ी तादाद में माइग्रेंट लेबर का महाराष्ट्र में वापस आना चालू हो गया है. अभी एक्चुअली महाराष्ट्र में ट्रेन सर्विस नहीं है, सिर्फ 25 ट्रेन है वो उनके सर्विस स्टॉप है यहाँ पे सिर्फ. आज भी महाराष्ट्र में रोज करीबन 25,000 लोग आज बाहर से या माइग्रेंट लेबर जो वापस गए थे वो फिर से वापस आ रहे. अभी तक करीबन 8-9 लाख माइग्रेंट लेबर महाराष्ट्र में वापस आ चुके हैं, और धीरे धीरे जैसी जैसी ट्रेन की सर्विस चलेगी, ट्रेन की संख्या जैसी जैसी बढ़ेगी, उसमें वही तादाद में माइग्रेंट लेबर जो उत्तर प्रदेश गए थे बिहार गए थे राजस्थान गए थे वहाँ से सब लोग धीरे धीरे वापस आना चालू होगा. यहाँ से जो माइग्रेंट लेबर गए थे ये सोच के गए थे कि अपने राज्य में जाएंगे अपने गांव में जाएंगे वहाँ पे काम मिलेगा, लेकिन वहाँ की परिस्थिति आपको सभी को पता है. गए तो वहाँ पे लेकिन अभी महीना भर डेढ़ महीना हो गया वहाँ पे कोई काम नहीं है, तो नेचुरली उनको वापस आना है. बड़ी तादाद में उनकी संख्या भी वह वापस आने की चालू हो चुकी है. आप बोल रहे कि वो उनको वहाँ पे काम नहीं मिल रहा है तो वो वापस आने के लिए तैयार है. ऑब्वियसली सबको रोटी मकान और कपड़ा तो बेसिक तो चाहिए, तो उसके लिए काम करेंगे. लेकिन व्हेन आई स्पोक टू द यूपी गवर्नमेंट तो उन्होंने कहा कि अभी वो माइग्रेंट लेबरर्स को नहीं भेजेंगे अनलेस उनको इंश्योरेंस मिलेगा कि कुछ भी हो जाए जो स्टेट में काम कर रहे हैं वो उनका रिस्पॉन्सिबिलिटी ले. तो ये यूपी बिहार के गवर्नमेंट बोल रहे हैं, इसमें कितनी सच्चाई है और कितनी नहीं है? आपको मैं बताऊं, चाहे यूपी हो चाहे बिहार हो चाहे राजस्थान हो, वो भी सरकार को मालूम है कि उनके उनके स्टेट में जो माइग्रेंट लेबर यहाँ से उधर गए उन्हीं के स्टेट के उनको काम उनको वहाँ पे नहीं है ताकि उनको दे सके, ये वो भी उनकी मजबूरी है. तो वो समझते हैं, वो भी चाहते कि ये फिर से जहाँ जहाँ जो जो स्टेट में गए थे वापस जाए क्योंकि वहाँ पे इतना काम अवेलेबल नहीं है. तो उसके लिए वो कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, वो लोग वो भी हमारे साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं. अभी वहाँ से जितने माइग्रेंट लेबर यहाँ पे आ रहे हैं उसमें हमारे तरफ उनकी रोज उनकी लिस्ट आती है कि ये फलाने फलाने ट्रेन से इतने लोग मुंबई आने वाले, इतने लोग नासिक आने वाले, इतने लोग पुणे आने वाले,
और उनकी लिस्ट आती है, उनको बाकायदा उनका मेडिकल चेकअप करके यहाँ पे भेज रहे हैं, और यहाँ आने के बाद में उनकी जो लिस्ट आती है, उनके मोबाइल नंबर आते हैं, वो हिसाब से वो आने के बाद भी यहाँ पे उनका रेगुलर, हम यहाँ पे आने के बाद हम चेकिंग करते हैं, क्वारंटाइन करते हैं, बाद में वो अपने काम में जाते हैं। तो इस प्रकार से कोऑर्डिनेशन से, बाकी जो स्टेट से कोऑर्डिनेशन से काम चल रहा है, वो भी चाहते हैं कि ये लोग, इनके हाथ में इनको काम मिलना चाहिए, इनके हाथ को काम मिलना चाहिए। वहाँ पे इतना काम नहीं है उनके स्टेट में, ना यूपी में है, ना बिहार में, ना राजस्थान में करके, वो भी लोग चाहते कि जहाँ जहाँ उनको काम मिले वहाँ पे हो जाए। वो हिसाब से बाकी सब स्टेट महाराष्ट्र से कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, बाकायदा उनकी लिस्ट आती है, उनका टेस्टिंग करके भेजते हैं, यहाँ पे भी उनका टेस्टिंग होता है, क्वारंटाइन होता है। ये बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं कि आप कोऑर्डिनेट कर रहे हैं स्टेट से, लेकिन जब मैंने स्टेट से बात किया, उन्होंने बोला कि बिकॉज अभी एमएसएमई सेगमेंट में वो लोग फॉरेन इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करना चाहते हैं, सब बड़े स्टेट्स, वेदर इट इज बिहार और इट इज यूपी और इट इज राजस्थान या कर्नाटका, सब लोग अपना स्थिति एमएसएमई बिजनेसेस के लिए मैन्युफैक्चरिंग हब क्रिएट करने वाले, जो एक दूसरे से कंपीट करेंगे। तो कर्नाटका बहुत ट्राई करेगा, यूपी भी ट्राई करेगा कि वो महाराष्ट्र से बेटर हो, तो सब लोग अपना मैन्युफैक्चरिंग हब क्रिएट कर रहे हैं जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट कर सकते हैं। महाराष्ट्र का क्या प्लान है? ऑब्वियसली आपने भी ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बात किया है, और आई एम श्योर महाराष्ट्र में भी काफी एम्बिशियस प्लान्स है एमएसएमईज के लेके टू क्रिएट अ रोबस्ट इकोसिस्टम अट्रैक्टिंग फॉरेन फाइनेंसिंग। आपके विचार क्या है इस पे? इसमें आप देखिए कि आपकी स्मॉल इंडस्ट्री हो या मिडिल स्केल इंडस्ट्री हो या तुम्हारे लार्ज स्केल इंडस्ट्री हो या फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो, इस सभी के लिए हम यहाँ पे काम कर रहे हैं ताकि बड़ी तादाद में फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे आए और बाकी जो हमारी इंडस्ट्री है वो अच्छी तरीके से काम करे। उसके लिए यहाँ पे हमारा जो सरकार है उसमें पूरा ध्यान दे रही है ताकि बड़ी तादाद में यहाँ पे और आगे चल के भी लोगों को काम मिले। इसके लिए सरकार यहाँ पे पूरी तरीके से कोशिश कर रही है और अच्छी तरीके से हमको यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे आ रहा है। बिगेस्ट चैलेंज इंडिया में ही नहीं लेकिन पूरे विश्व में इज कि लोगों के वॉलेट्स में पैसा नहीं है, वो यू नो कंजम्पशन के लिए बहुत इश्यू हो रहा है। तो ये जो स्मॉल बिजनेसेस है, जो सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने लोन्स डिस्पर्स करने के लिए जो डायरेक्टिव्स दिए है बैंक्स को, आपके हिसाब से इज इट इनफ कि ये जो एमएसएमईज है, SMEs है, छोटे छोटे बिजनेसेस है जो वो एकदम क्रिपल हो गए लास्ट 3 months में, उनमें पैसा आए और वो प्रोडक्शन चालू करे और बेचना शुरू करे, इनफ है? क्योंकि अगर वो बेचना भी शुरू करे उसको खरीदने वाले के पास भी पैसा नहीं है। तो आप इस विचार में महाराष्ट्र के लेंस में आप क्या इम्पेटस देने वाले हो कि बोथ कंज्यूमर्स और जो प्रोडक्शन कर रहे हैं, जो यू नो बिजनेस कर रहे हैं स्मॉल ओनर्स, उनको कोई खरीदारी हो और उनको पहले पैसा हो कि वो कुछ बना सके और मार्केटप्लेस में बेच सके? ऐसा है कि जो 3 महीना जो लॉकडाउन पूरे महाराष्ट्र में था, पूरे भारत में था या बाहर भारत के बाहर भी था, आपको परिस्थिति मालूम है कि किस प्रकार से इकोनॉमी यहाँ, इकोनॉमी की परिस्थिति यहाँ के महाराष्ट्र की है, इंडिया की है या भारत के, अमेरिका की है, बाकी स्टेट की है। ऐसे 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 परिस्थिति में यहाँ पे इसको आर्थिक गतिविधियों को गति देने का काम महाराष्ट्र में हम कर रहे हैं। ठीक है, आज सभी तकलीफ में है, आज बैंक तकलीफ में है, बड़े बड़े इंडस्ट्रियल हाउसेस तकलीफ में है, इंडस्ट्री तकलीफ में है, लेकिन ऐसी हालत में अभी धीरे धीरे उभर के आगे आने का काम हर एक इंडस्ट्री कर रही है, बिजनेस हाउसेस कर रहे हैं, उसी प्रकार सरकार भी जो भी मदद करना चाहती है पूरी मदद कर रही है। लेकिन कैसा है कि 3 महीना लॉकडाउन जो था उसमें काफ़ी इकोनॉमिक असर हुआ, आर्थिक उसका काफ़ी असर हुआ। इसमें धीरे धीरे हर एक स्टेट, महाराष्ट्र की बात नहीं कर रहा, हर एक स्टेट इससे ये परिस्थिति से उभरने की कोशिश कर रहा है और बहुत जल्द से जल्द महाराष्ट्र ये जो आर्थिक जो गतिविधियां जो बीच में लॉकडाउन में कम हुई थी उसमें जरूर धीरे धीरे जल्द से जल्द अच्छी तरीके से उभर के आएगा।
सर मुझे पता है कि स्टेट गवर्नमेंट ने भी बहुत खर्चा किया है, आपके इनकम और आपके रेवेन्यूज भी काफी डाउन है, इनफैक्ट बिकॉज 70% ऑफ महाराष्ट्र इज सर्विस ओरिएंटेड और ऑल ऑफ दैट हैड टू बी स्टॉप्ड इन द लास्ट 3 months, आपके खुद के रेवेन्यूज काफी डिप हुए हैं, इनफैक्ट फिगर्स आए हैं कि इवन इफ वी अकाउंट फॉर जस्ट हाफ ऑफ द सर्विस इंडस्ट्रीज विच कॉन्ट्रीब्यूट टू यू, इट इज एज मच एज 16,000 crore rupees दैट वुड हैव बीन लॉस्ट पर मंथ यू नो इन महाराष्ट्र अलोन, विच इज क्वाइट सिग्निफिकेंट. फिर भी मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि इज महाराष्ट्र लुकिंग एट एनी स्पेसिफिक रिलीफ पैकेज फॉर स्मॉल बिजनेसेस? जैसे आपने सर्विस सेक्टर की बात की, आप सभी को बताया कि सर्विस सेक्टर बहुत एक अहम सेक्टर है और हर एक सेक्टर में ये लॉकडाउन के कारण उसमें असर जरूर हुआ है. और मैंने पहले भी बताया कि असर जो हुआ है, आज बड़ी बड़ी बैंक, स्टेट बैंक जैसी बैंक हो या बाकी भी नेशनल बैंक हो, वो भी बहुत मुश्किल में है, बिजनेस हाउसेस मुश्किल में, इंडस्ट्री मुश्किल में, ये सभी चीज़ों में उभर के आने की पूरी कोशिश कर रहे हैं. पूरा हमारा स्टेट राज्य शासन पूरी तरीके से उसको मदद कर रहा है और हम इंडस्ट्री डिपार्टमेंट जो हमारा है वो मतलब उनके जरिए से काफ़ी बड़े MOUs भी साइन हुए हमारे यहाँ पे. मतलब ऐसी हालत में MOUs भी हमने बड़ी तादाद में साइन किए कि ताकि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट महाराष्ट्र में बढ़े और आर्थिक गतिविधियाँ और तेज़ी से आगे बढ़े, उसके लिए हमारा पूरा प्रयास यहाँ पे चालू है. और जल्द से जल्द जो परिस्थिति लॉकडाउन के कारण महाराष्ट्र में हुई थी उससे महाराष्ट्र उभर के आएगा. सर आपने MOU साइन किया है, इसके बारे में मुझे थोड़ा डिटेल में बात करना है. महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने MOUs 12 डोमेस्टिक और फॉरेन कंपनीज के साथ किया है, आई थिंक करीबन 16,000 crore rupees. ये जो आपने MOU साइन किया है, इसका एक्शन प्लान क्या है और ये कभी गति लेगी, क्योंकि अभी तो हम लोग लॉकडाउन मोड इन एंड आउट में है बिकॉज ऑफ द कोविड सिचुएशन. सो व्हेन डू यू रियली सी दिस गेटिंग एक्शन फॉर अस टू सी यू नो सम बेनिफिट्स गोइंग फॉरवर्ड? जैसे लॉकडाउन खत्म हुआ, अनलॉक चालू हुआ, अनलॉक वन में ही हमने 16,000 crore के MOUs किए और वो MOUs के बारे में राज्य शासन से उनको अच्छी तरीके से मदद कर से जल्द से जल्द ये MOUs मटेरियलाइज होना चाहिए. उसके लिए इंडस्ट्री डिपार्टमेंट हमारा है अच्छी तरीके से काम कर रहा है ताकि जल्द से जल्द जो इंडस्ट्री के लिए MOU हुए जल्द से जल्द इंडस्ट्री खड़ी हो, उसका काम काज चालू हो और ये सभी इंडस्ट्री में बड़ी तादाद में लेबर को काम मिले, इसके लिए इंडस्ट्री डिपार्टमेंट बड़ी अच्छी तरीके से ये काम आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है. सर ये मैंने सब स्टेट से पूछा है तो मुझे आपकी भी राय चाहिए कि बिकॉज काफी लोग के जॉब्स चले गए हैं, जिसके पास जॉब है उनके सैलरीज काटे गए हैं, आपको लगता है कि मे बी द सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट GST को थोड़े टाइम के लिए अबॉलिश करना चाहिए और एटलीस्ट मिनिमम लोअर करना चाहिए तो आम आदमी के पास ज्यादा पैसा हो खर्च करने के लिए? आदमी पैसा खर्च करेगा तो ही तो इकोनॉमी चलेगी. जो जो स्टेट का GST का जो बकाया बैलेंस अमाउंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में है, जैसे महाराष्ट्र का जो बकाया अमाउंट है बीच में करीबन 18,000 crore हमारा बकाया था सेंट्रल गवर्नमेंट को, उसको देना था 18,000 crore या बाकी स्टेट का भी होगा, वो GST का पैसा हमको मिलता है तो हमारे वो काम में ऐसे क्राइसिस के सिचुएशन में हमारे काम में आएगा. उसी प्रकार सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी पॉलिसी लाना चाहिए ताकि स्टेट की आर्थिक स्थिति जो हर एक स्टेट की है उसको बाहर आने के लिए मदद हो. उसके लिए जो आपने सुझाव दिया GST का वो भी एक अच्छा सुझाव है. उसके अलावा बाकी भी स्टेप्स उन्होंने उठाना चाहिए, अच्छी अच्छी पॉलिसीज लाना चाहिए ताकि हर एक स्टेट अच्छी तरीके से ये परिस्थिति से उभर सके. आर यू सैटिस्फाइड विद द सेंट्रल गवर्नमेंट्स हेल्प टू द स्टेट गवर्नमेंट्स? आर यू सैटिस्फाइड? अभी तक जो मदद मिला है आपके हिसाब से इनफ है, काफी है? हमको भी पता है कि केंद्र शासन में भी उनके यहाँ पे भी रेवेन्यू कम हो गया उनका, उनको भी दिक्कतें होंगी, ऐसी बात नहीं है जी. मतलब लॉकडाउन की परिस्थिति में सेंट्रल गवर्नमेंट को भी दिक्कत है, ये समझते हैं हम. उसके बावजूद महाराष्ट्र जैसा जो इम्पोर्टेंट स्टेट है उससे ज़्यादा से ज़्यादा फाइनेंशियल मदद मिलती है केंद्र शासन से, तो अच्छी मदद ऐसे ये क्राइसिस के टाइम में महाराष्ट्र को अच्छी मदद हो सकती है, यही हमारा कहना है. मिस्टर मिनिस्टर आपको पता है सारे जो रेटिंग्स कंपनी है, इकोनॉमिस्ट, सबका प्रेडिक्शन ये है कि फॉर द नेक्स्ट फ्यू इयर्स इंडिया इज ग्लूम एंड डूम. हमारे इंडिया के रेटिंग्स कम हो गए हैं,
we've been downgraded. There have been several predictions about our annual GDP going forward. Some are claiming GDP will be as low as 1-2%, and some are even suggesting negative growth. And this is all done given the realities on ground. Aapke hisab se, how many years will it take A, Maharashtra, and B, of course, India, to get out of this deep economic lull that we have fallen into because of COVID-19? Kitne saal lagenge? बिल्कुल सही बात है. जो हिसाब से कोरोना के वजह से जो नुकसान, जो आर्थिक नुकसान या फाइनेंशियल क्राइसिस जो हर एक स्टेट में, हर एक कंट्री को जो आया है, इससे उभरने के लिए वक्त जरूर लगेगा. हर एक कंट्री को लगेगा, हर एक स्टेट को लगेगा. लेकिन जो हिसाब से अभी आर्थिक गतिविधियां बढ़ रही है, तो धीरे धीरे हर एक स्टेट या हर एक कंट्री धीरे धीरे ये संकट से, आर्थिक संकट से धीरे धीरे बाहर आएंगी. लेकिन इसको वक्त जरूर लग सकता है, क्योंकि संक्रमण भी चालू है और आर्थिक गतिविधियों को भी गति देने का काम चालू है. दोनों भी बैलेंस करके आगे बढ़ना पड़ेगा. और जो प्रकार की फाइनेंशियल क्राइसिस हर एक स्टेट को है, हर एक कंट्री को है, उसमें वो क्राइसिस से बाहर आने के लिए वक्त जरूर लगने वाला है. मिस्टर मिनिस्टर, लास्ट रिक्वेस्ट बिफोर आई लेट यू गो. और ये तो MSME से आए हैं जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज महाराष्ट्र में स्टेट स्पेसिफिक MSME रिलीफ फंड अगर आप थोड़ा मदद कर ले तो एटलीस्ट फॉर द स्टेट जो छोटे बिजनेस है उनको थोड़ा जान में जान आएगी. तो दैट इज द रिक्वेस्ट. तो आप ये इस पे विचार करें. और आई नो दैट यू नो आपके भी स्थिति काफी बुरे है, गवर्नमेंट इज ऑल्सो स्ट्रगलिंग, बट हाउएवर प्लीज डू गिव इट अ थॉट इफ यू कैन. दैट्स द रिक्वेस्ट कमिंग इन फ्रॉम द MSME सेक्टर राइट हियर ऑन लीडर्स ऑफ टुमारो. तो या मिडल क्या तुम्हारा लार्ज स्केल इंडस्ट्री सेक्टर हो कि मिडल स्केल इंडस्ट्री सेक्टर हो, हर एक सेक्टर को इसमें आर्थिक गतिविधियों से इनको उभर के आना पड़ेगा. उनको राज्य शासन जो भी मदद ज़्यादा से ज़्यादा कर सके, वो मदद राज्य शासन जरूर करेगी. Absolutely. All the very best. Thank you so much for taking time. Please stay healthy and stay happy. Thank you so much, Mr. Minister. Thank you.